हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। ममता गर्ग आप लोग का स्वागत करती है। दोस्तों, आज मैं अपने वीडियो में काढ़ा बनाने का तरीका बताने जा रही हूँ। इस काढ़े से आपको बहुत ही जल्द आराम मिलेगा। अगर आपको खांसी, सर्दी, जुकाम, गले में खराश, गले में दर्द की समस्या है तो इस काढ़े का इस्तेमाल करें। आपको इससे बहुत ही जल्द आराम मिलेगा। आप इस काढ़े को बच्चे को भी पिला सकते हैं। अगर आपको बवासीर की प्रॉब्लम है, समस्या है, तो आप इसमें आदि का यूज नहीं भी कर सकते हैं। आपको बिना आदि का भी आपको बहुत ही आराम पहुंचाएगा। तो अगर ये मेरा वीडियो अच्छा लगे, मेरा काढ़ा बनाने का तरीका अच्छा लगे, तो प्लीज़ मेरे सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और मेरे आगे की वीडियो को भी देखने के लिए आपको सब्सक्राइब करनी पड़ेगी। तो दोस्तों, अगर मेरा ये काढ़ा का तरीका पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। एक कटोरी में 1 कप पानी, थोड़े से पानी और डालेंगे क्योंकि इसको बहुत देर तक उबालनी है। तो ये उबल के 1 कप पानी हो जाएगी। उसके बाद कूटी हुई गोल मिर्च, यहाँ आप ध्यान रखें कूटी हुई गोल मिर्च ज़्यादा मात्रा में लेनी होगी, तभी आपको आराम मिलेगा। 4 तेज पत्ता, कूटी हुई अदरक भी ज़्यादा मात्रा में लेनी होगी। थोड़ी सी चाय पत्ती, यहाँ मैं चाय पत्ती इसलिए ले रही हूँ क्योंकि काढ़ा बहुत ही कड़वा होता है, तो थोड़ा सा टेस्ट चेंज करने के लिए, पीने के अच्छे से पी लेने के लिए मैं यहाँ पे थोड़ी सी चाय पत्ती डाल रही हूँ। आप जितना मीठा पीते हैं उतना आप चीनी लेंगे। अब आपको इसको गैस पे उबालनी है, कम से कम 5 मिनट तक उबालनी है, वो भी तेज़ आंच पे उबालनी है ताकि इसकी पानी जो है वो उबल के कुछ कम हो जाए। आप कुछ देर में देखेंगे कि इसका पानी उबलकर बहुत ही कम हो गया है। उसको कुछ देर तक उबालने के बाद ये कम हो जाता है। आपको तेज़ आंच पे ही उबालनी है। ये कम हो जाने के बाद आपको छन्नी की सहायता से इसको छाननी है और आपको इसको गरम गरम पीनी है। गरम गरम पीने के बाद ही आपको इससे आराम मिलेगा। आपको ठंडा नहीं पीनी है, आपको गरम ही इसको पीनी पड़ेगी, तो ही आपको आराम मिलेगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें।